जेरी अपने बेड में सो रहा है सुबह सुबह, इसको नहीं उठना है। रात को ये लेट आगे पीछे भागता रहता है और सुबह सोया रहता है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत के साथ होंगे, अपने अपने घरों में खुश होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। और मैं बगैर नाश्ते के आज सुबह सुबह बाहर गई थी, अपॉइंटमेंट थी कुछ, तो रास्ते में फिर मैंने थोड़ी सी वीडियो शूट की, क्योंकि जो लीव्स हैं दरख्तों के वो बहुत अच्छे लग रहे थे, तो मैंने सोचा कि चलें थोड़ा सा पत्तों की और बाहर की वीडियो बना लेती हूँ। सारे दरख्त इतने प्यारे लग रहे थे, अभी कुछ दिनों के बाद सारे पत्ते झड़ जाएंगे और ये बिल्कुल खाली हो जाएंगे। सर्दियों में बिल्कुल ब्लैक नज़र आते हैं ये दरख्त और कोई इनके ऊपर पता नहीं होता। हाँ, जो फॉरएवर जो होते हैं पौधे होते हैं उन पे होते हैं। तो चलिए जी, हम करते हैं गाड़ी स्टार्ट और चलते हैं घर को, ताकि नाश्ता वाश्ता कर लिया जाए, क्योंकि मुझे सख्त भूख लग रही है। और ये फिर हम चले जाते हैं जी। चलिए जी, पहुंच गए हम घर। अभी चलते हैं अंदर, देखते हैं क्या कुछ है खाने के लिए। हर तरफ पत्ते ही पत्ते, चेक करें ज़रा, फुटपाथ पे भी इतने पत्ते और अंदर भी ढेर सारा, आगे पीछे जंगल पौधों का दरख्त, इसका पत्तों का ओ ये बिल्कुल डोर के सामने देखें, ये ढेर इतना बड़ा लगा हुआ है, ऐसे ही नज़र नहीं आ रहा लेकिन बहुत बड़ा सारा ढेर है। इसको मैंने थोड़ा साइड पे किया ताकि चलने की जगह बने। और जी करते हैं ओपन अपना लॉक इसका डोर का और चलते हैं अंदर। तकरीबन 12 का टाइम हो रहा था और मैंने नाश्ता भी नहीं किया था, तो नाश्ता ना किया हो तो बंदा बाहर चला जाए फिर वापस आए तो कुछ समझ नहीं आता क्या हो रहा है। तो मैं जल्दी से सीधी किचन में गई और फिर मैंने देखा आगे पीछे कुछ कि क्या कुछ है खाने के लिए। तो फिर मैंने सोचा चलें पहले चाय तो बना लूँ, उसके बाद देखती हूँ क्या खाने को। वैसे तो ब्रेड भी थी और रोल्स भी थे, रोल्स अंडा बना के, वो भी मुझे बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन मैंने पहले सोचा कि चले चाय बना लेती हूँ। फिर देखा तो बेगल्स थे, जैसे डोनट होते हैं ना उस तरह का, ये उस तरह के होते हैं लेकिन थोड़े सख्त होते हैं और प्लेन होते हैं। इनको अगर काट के टोस्ट कर लें तो बड़े अच्छे बनते हैं। इसके ऊपर फिर आप स्प्रेड भी लगा सकते हैं, सैलड भी इसके अंदर डाल सकते हैं, छोटे छोटे क्यूकम्बर काट के, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये मैंने बनाई जल्दी से टी बैग वाली चाय, क्योंकि दूसरी चाय बनाने में बहुत टाइम लग जाता, तो मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं था, क्योंकि भूख जो है वो ज़ोरों शोरों से शोर मचा रही थी। और ये मैंने फिलाडेल्फिया का जो स्प्रेड है गार्लिक एंड हर्ब्स का, ये लगा लिया था उनके ऊपर बेगल्स के। चाय में जल्दी से दूध डाला और मिक्सी चाय हमारी इंस्टेंट चाय तैयार। जिस चीज़ को पीनी है तो ये आप सबको मैं ऑफ़र करती हूँ, पी लें और मज़ा तो नहीं आएगा लेकिन काम चल जाएगा। ये जी बेगल्स हमारे हो चुके हैं टोस्ट, इनके ऊपर मैं लगाऊंगी स्प्रेड, लेकिन एक हाथ से सही नहीं लग रही है तो मैं इसको कैमरे को बंद करके तो फिर सही तरह से लगा लेती हूँ, ताकि जल्दी जल्दी मैं खा सकूँ, क्योंकि इंतज़ार नहीं हो रहा। अब ये फिर मैंने उनको वापस ऊपर रख लिया, दरम्यान से काट लिया है, तो इस तरह आप इसको वैसे ही कटा हुआ भी खा सकते हैं और इसके ऊपर भी रख के, या फिर अलग भी खा सकते हैं टुकड़ों में। तो ये मैं लेके आई अंदर ताकि टेबल पे रखूँ। और फिर मैंने सोचा कि पहले जो है वो नाश्ता करने से विंडो को थोड़ा सा कर्टन को पीछे कर लूँ,
ताकि थोड़ी रोशनी आए। और पीले पीले पत्ते खिज़ां के खूबसूरत लग रहे थे, रोशनी भी सही आ रही थी थोड़ी। सर्दियों में ये होता है कि जो रोशनी बहुत कम होती है, क्योंकि बारिश, धुंध और इसके अलावा बादल छाए रहते हैं, तो बहुत ज़्यादा फिर रोशनी नहीं होती है। ये जो मैं फिर खाने लगी हूँ अपने बेगल्स चाय के साथ, जल्दी जल्दी से, ताकि फिर मैं फ़्रेश हो जाऊँ। और इनको चेक करें शरारती बच्चे, ये जो है बस ये ढूंढता रहता है आगे पीछे के कहीं बैला नज़र आ जाए और मैं उसके ऊपर चपट्टा मारूं। अभी ये खड़ा है, पता नहीं इसको क्या नज़र आ गया, कोई परिंदा नज़र आया होगा, चिड़ियाँ चिड़ियाँ। तो बैला जो है वो बैठी हुई है ऊपर, फेंस के ऊपर बैठी हुई है, क्योंकि जेरी ने उसका पीछा किया और बेला जो है वो भाग के ऊपर। और ये मैं वॉक के लिए गई थी थोड़ी देर, तो वहाँ पे ये गोल गोल से लगे हुए थे लोहे के रिंग, और मैंने सोचा ज़रा इसको देखूं वे सीक्रेट रास्ता कहाँ जा रहा है, लेकिन ये सिर्फ बस गोल गोल। इसके अंदर से मैं ज़रा तेज़ तेज़ चली कि जैसे देखूं कहाँ जा रहा है रास्ता, लेकिन मुझे कहीं रास्ता नज़र नहीं आया। घूम फिर के हम बाहर निकल आए और इसके दरमियान में एक बड़ा सा दरख्त भी लगा हुआ था। फिर मैं घर आ गई। घर में मैंने बनाई ग्रीन स्मूदी और उसमें वेजिटेबल्स और फ्रूट डाल के मैंने इसको घुमाया और फिर ये तैयार हो गया कुछ ऐसे। और दिन में मैंने फिर बनाई सुर्ख लोबिया की दाल, जो कि बहुत अच्छी बनी, लेकिन इसको मैंने सोचा कि प्रेशर कुकर में पका लूँ, तो लेकिन मुझे प्रेशर कुकर चलाए हुए काफ़ी टाइम हो गया था, मैंने कभी नहीं चलाया था। ये मैंने लिया तो था, लेकिन वो एक दो दफ़ा पाए बनाए थे, वो भी आई थिंक इसमें स्टीम नहीं की थी, ऐसे ही बस मुझे अच्छा लगता था तो मैंने ले लिया था। लेकिन ये पड़ा पड़ा इसके बेचारे का अंदर से लॉक जो होता है, छोटा सा क्लिक होता है बटन, वो कहीं शायद गिर गया था। तो मैंने इसको लगाया उसके ऊपर, लेकिन स्टीम नहीं बनी और ऊपर से निकल रही थी जैसे ट्रेन की निकल रही होती है, और ये इसके अंदर सुराख हुआ पड़ा था, देखें ज़रा। तो फिर स्टीम कैसे रुकती। लेकिन यह है कि फिर भी दाल हमारी तैयार हो गई थी गर्मा गर्म। फिर हमने इसको टेस्ट किया, बहुत मज़ेदार बनी थी जी। ये लें आप भी चेक करें ज़रा इसको। और बाहर आए हुए हैं जी बिन उठाने वाले, तो ये हमारे गार्डन का बिन जो है वो खाली हो रहा है। पत्ते भी मैं सारे आगे पीछे से इकट्ठे करके डालती हूँ, लेकिन यह है कि अभी मैंने पत्ते नहीं डाले ज़्यादा, सारे ब्रश करूँगी और कुछ जो है वो मैं रख दूँगी सर्दियों के लिए। और ये रहा पुदीना, और ये पुदीना जो है मैंने एक सिर्फ इसकी एक जड़ लगाई थी, और ये देखें पूरा, क्योंकि ये बहुत फैलता है ना इस वजह से, और इसको अकेले लगाया करें क्योंकि ये दूसरे पत्तों चीज़ों को खा जाता है। और बेला जो है वो आखिरकार पहुंची ऊपर। क्योंकि जेरी जो है वो बड़ा ही शरारती बच्चा है। अभी ये मेरे बाया के पीछे छुप रहा है, और ये मैडम ऊपर देख रही है अब क्या करूं मैं, किधर जाऊं। जेरी अभी पीछे से देख रहा है कि किधर से हमला किया जाए। खामोशी से ये बैठ गया, मैंने इसको थोड़ा डांटा भी है, तो लेकिन ये मौका ढूंढता रहता है इसको मारूं मैं कैसे। ये बेचारी डर के ऊपर सहमी हुई बच्ची बैठी हुई है, लेकिन जब ये चपेड़े मारती है ना जेरी को, आहा हा ठा ठा चपेड़े पड़ती हैं जेरी को, लेकिन वो भी बड़ा ढीठ है, खा लेता है। अभी ये नीचे बैठ गया है कि पकड़ा ही नहीं दे रही है। पेट अच्छे होते हैं घर में, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये फिर
आगे पीछे चलते रहते हैं, घूमते रहते हैं। ओके जी, मुझे और जैरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, और हाँ बेला को भी अल्लाह हाफ़िज़।